क्या आपको पुरानी खांसी बार बार परेशान कर रही है? तो आज जानिए आयुर्वेद का असरदार इलाज वासावले। वासा, जिसे अडूसा या अधातोदा वसिका भी कहते हैं, से बना वासावले एक आयुर्वेदिक लेह्य है जो सांस की नली को साफ करता है और बलगम निकालता है। इसे रोजाना 1 से 2 चम्मच गुनगुने पानी या दूध के साथ लें, खासकर सुबह और रात को खाने के बाद। इसमें शहद, मुलेठी और कई जड़ी बूटियों का समावेश होता है जो फेफड़ों को मजबूत बनाते हैं और कफ कम करते हैं। अगर खांसी लंबे समय से है तो 7 दिन तक जरूर आजमाएं। ये एक सुरक्षित और प्राकृतिक तरीका है।